तो ये लड़की काउंटर पर रखे आईफोन को झट से चुरा लेती है और जल्दी से वहां वीवो का फोन रख देता है। फिर फोन वाला लड़का कहता है, अरे मैडम कैसा लगा ब्रांड न्यू आईफोन? तभी लड़का कहता है, अरे लेकिन ये तो वीवो का फोन है। तब लड़का फोन देख कहता है, अरे मैडम मैंने तो यहाँ आईफोन रखा था, फिर यहाँ वीवो का कहाँ से आ गया और आईफोन कहाँ चला गया? तब लड़की कहती है, अरे भैया आपने क्या नशा कर रखा है, यहाँ कोई आईफोन नहीं था, यहाँ सिर्फ वीवो का फोन रखा है। तब लड़का कहता है, अरे मैडम मैंने खुद अपने हाथों से यहाँ आईफोन रखा था और आप दोनों के सिवा यहाँ कोई आया भी नहीं है। तब लड़की कहती है, अरे आप कहना क्या चाहते हो कि आईफोन हमने चुराया है? अरे हम तो तुम्हारी इस बड़ी सी दुकान को देखकर आ गए और तुम हम ही पर चोरी का अंजाम लगा रहे हो। फिर लड़का लड़की जाने लगते हैं कि तभी वहाँ मालिक आता है और लड़की से नमस्ते करता है। तभी लड़की के हाथ में आईफोन देख लेता है। फिर लड़का जो किया उससे पहले महादेव का नाम लेकर वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अरे मैंने तुझको चोरी करते देख लिया था।